डू नॉट स्लाउच। स्लाउच का मतलब होता है जब हम पढ़ते समय या कुछ काम करते समय अपने बैक को इस तरह से झुका कर बैठते हैं, दैट इज स्लाउच। सो अभी जो मैंने किया दैट इज स्लर्पिंग। डू नॉट स्लर्प। सो अभी मैंने कुछ ये किया, व्हाट इज दिस इन इंग्लिश? डू नॉट स्क्रेप। हिंदी में आप इसे खरोंचना भी बोल सकते हैं। ये कुछ इस तरह की आवाज आ रही है, दिस इज कॉल्ड स्क्रेप। These are called knuckles. और जब इन knuckles को हम फोड़ते हैं, so what do we say? Do not crack your knuckles. अभी जो मैंने किया, this is called sniffing. Do not sniff. खाना खाने के बाद कितनी अच्छी डकार आती है ना। अगर आपने कुछ सेटिस्फाइंग खाया है तो डकारने को इंग्लिश में कहते हैं बर्प। सो डू नॉट बर्प। सो फ्रेंड्स, कैसे लगे आपको आज के वर्ड्स मुझे जरूर बताइएगा कमेंट में। एंड यस, डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।